इसका दरवाजे का थोड़ा प्रॉब्लम है, इसका लेफ्ट डोर। कितने सालों बाद वाला शारजा में आ रहा हूँ, सीरियसली सो चेंज। Assalamu alaikum guys and welcome back to another vlog, and today I'm with my boy Yusuf Weeji. How are you doing, bro? Good. तो मैंने अपने पिछले vlog में दिखाया था I was about to take my car to car wash, but I instead of taking to the car wash I took it to the garage because of the lip. उसका लिप टूटा हुआ था, तो आज मैंने सोचा कि अपने दोस्त को उठा लेता हूँ उसके लिए. So I'll show you around my car कितनी dirty है and it really needs a car wash. तो गाइस दिस इज़ माई कार Lexus IS250 GS को. तो इसका दरवाजे का थोड़ा प्रॉब्लम है, इसका लेफ़्ट डोर का. तो आगे से इसका मैंने अपग्रेड करवाया हुआ है टू ISF. ऑनेस्टली मैंने कुछ नहीं किया. आई बॉट द कार जस्ट लाइक दिस, जो आपको दिखाया गाड़ी का आगे पीछे से थोड़ी सी मॉडिफाइड है. आई मीन बम्पर वगैरह किया हुआ है. तो अभी हम लोग जा रहे हैं कार वॉश के लिए. सो या लेट्स सी यू एट द कार वॉश. क्या यूसुफ गाड़ी में क्यों बैठ गया? गर्मी है बाहर? हाँ गर्मी. सेमना पेप्सी सब है. हाँ cheers bro. So let's go to the car wash and let's get our car cleaned here. So we were going to car wash but मेरे दोस्त को सिम लेना है डू का. So we came to Matajir to take the SIM. ऐसे यूसुफ इतना सिम का क्या करते हैं? हाँ? मुझे लगता है तू वो फेक मैसेजेस वगैरह करते हैं. मैं सबा हूँ, मुझे 500 का लोड करवा दो. मैं तुम्हें पक्का प्रॉमिस कर वापस कर दूंगी. ऐसा करते है तू? चल सही है, जाके देखते हैं, सिम लेते हैं, फिर उसके बाद कार वॉश के लिए चलते हैं. चलो यार ये प्रॉब्लम है दरवाजे के साथ, अब अनलॉक नहीं हो रहा. सब्र कर, इसको थोड़ा लॉक कर. इसका लॉक पकड़ता नहीं है. एक मिनट, तूने लॉक करके खोला था ना इसलिए. एक मिनट, थोड़ा ऐसे ऐसे कर, बस ऐसे कर. देखा? You need to learn how to sit in my car. We couldn't get the SIM here. This is a Matajir in Mirgab hai na? Yeah. We couldn't get the SIM here, so they asked us to go to Sharjah or Ajman City Center, the main store. Yeah. So we are going over there and we'll... I was saying like if you lost your SIM or something, you go to the main store, because here they say like your SIM is cancelled already, and he told us to go to the main store, so they will give you for free. Here they will charge you like around 58 dirhams. So it's better to go to the main store in Sharjah City Center or Ajman City Center. पार्किंग याद रखना बहुत मुश्किल है. आफ्टर वॉश वैसे सेम ही है. कितने सालों बाद वाला शारजा में आ रहा हूँ. तू कब से, कितनी देर बाद आ रहा है? ऑलमोस्ट लास्ट ईयर आया था. सीरियसली सो चेंज्ड. लाइन में खड़े लोग. So I don't usually put water on the engine, just some air and cleaning like that. मैं जितना चाह रहा था कि रात के वक्त ना हो, लेकिन शाम तकरीबन हो गई हैं.
मुझे क्या बस डर है मालूम है कि नमी आ जाएगी गाड़ी में थोड़ी सी, I don't think so. क्योंकि फिर जंग वगैरह लगने का खतरा होता है, बट आई होप इंशाल्लाह इट विल बी फाइन। So guys, finally done with car wash. हो गया सब, लेकिन I mean 6 लोग एक साथ लगे हुए थे. I just went in randomly in any car wash because I was near city center, from मुझे जो नज़र आया तो मैं उसी में चला गया. तो इतना सही उन्होंने साफ़ नहीं किया. I mean they did very quickly, but इतना कुछ spots I had to tell them this and that, you have to clean this and that. So yeah, वही है ना कि अपने जानने वाले के जो तुम जानते हो हमेशा उधर जाते हो. You should go only in that places only. So yeah, the car is clean now, but alhamdulillah better than before, which I showed you. अब अंधेरा हो गया. If I show it now, maybe it's visible in the night or not. I'll check it out when I park the car. तेरा घर इतना कच्चे में क्यों है? मेरा घर ये भी साफ किया अभी. विला सही है. Hello boys. याला तो see you in the next vlog. आज का यही दिन था. Stay safe. And if you like this video, smash the thumbs up button and subscribe to my Like, share and subscribe. Exactly.